हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाने वाले हैं ये कॉम्पैक्ट C700 लैपटॉप कैसे असेंबल होता है। तो फ्रेंड्स, देखते रहिए स्टेप बाय स्टेप एंड तक वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। पहले मदरबोर्ड, ये जो है मदरबोर्ड है, इसको बैठाना है आराम से। देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाइएगा आप लोग एंड तक। देखिए, ये कॉम्पैक्ट पेसेरियो C700 का मॉडल लैपटॉप है। स्पीकर है, स्पीकर का नीचे से ये डीसी जैक लगा रहा हूँ, उसके बाद स्पीकर लगा दिया है। ये जो राइट साइड में जो USB पोर्ट है, उसका केबल है, कनेक्टर केबल। इसको आराम से सेटिंग करना है, नहीं तो फिटिंग में प्रॉब्लम आ जाएगा। ये भी कनेक्ट कर दे रहा हूँ। ये वायर, स्पीकर का जो कनेक्शन है वायर है, ये वायर को निकालना है, नहीं तो बोर्ड ठीक से नहीं बैठेगा। स्पीकर का वायर है, ये लगाना पड़ता है। तार शॉर्ट हो रहा है, ऊपर से लगाना पड़ता है। देखिए, ऊपर से ये आराम से लग जाएगा। वायर को ऊपर से लगाना होगा। ठीक है, ये स्पीकर लगा दिया है। वायर को भी ठीक से सेटिंग करना है, नहीं तो बॉडी बैठाने में दिक्कत आ जाएगा। हो गया, दोनों स्पीकर है। बाकी नेक्स्ट जो है, इसका ऊपर एक टच वाला, टच पैड बोलते हैं, ये सेटिंग होगा। देखिए, आराम से सेटिंग करना है। देखिए, सॉरी दोस्तों, एक चीज़ छूट गया है। प्रोसेसर जो फैन है, वो फैन भूल गया हो, फैन को लगाना पड़ेगा, नहीं तो लैपटॉप बंद हो जाएगा। फिर इसको खोलना है। ये प्रोसेसर फैन है, इसको लगाना होगा।
फैन का जो कनेक्शन है वो भी लगाना है, लगा दे रहा हूँ। जो फैन का कनेक्शन यहीं पे लगेगा, ठीक है। अब टच पैड को लगाना है। ये जो टच पैड का जो कनेक्टर इसको लगाना होगा। नहीं तो टच काम नहीं करेगा। ये टच कनेक्टर है, टच पैड कनेक्टर, इसको आराम से लगाना है। टच पैड कनेक्टर लगा दिया है। अब ऊपर का जो पार्ट है, स्क्रीन का जो पार्ट है, उसको बैठाना है। देखिए, थोड़ा सा इसको टेढ़ा करना है, सेटिंग भी हो जाएगा। देखिए, अपने हिसाब से, मेजर हिसाब से देख लीजिएगा। स्क्रू लगाना है दोनों साइड, दो दो चार स्क्रू लगाना होगा। ये जो वायर है, ये वाईफाई का वायर है। इसको आराम से इसको सेटिंग करना है। पीछे से इसको निकालना है वायर को। देखिए, निकल दिया है। ये जो है डिस्प्ले केबल है। ये डिस्प्ले केबल कनेक्टर यहाँ पे कनेक्ट करना होगा मदरबोर्ड में।
सेटिंग करने का टाइम ध्यान दीजिएगा, कोई वायर ऊपर पड़ा नहीं रहेगा, उसको आराम से सेटिंग करना है, वायरिंग करना है आराम से, नहीं तो सेटिंग में प्रॉब्लम आ जाता है। कीबोर्ड वगैरह जो बैठा है सेटिंग में प्रॉब्लम आ जाएगा। कनेक्ट कर दिया है, डिस्प्ले कनेक्टर को मदरबोर्ड में कनेक्ट कर दिया है, हो गया। ठीक से ये कनेक्ट नहीं हुआ, देखिए अब हो गया। अब इसको बंद करना है। पीछे तरफ देखिए, ये है वाईफाई कार्ड है, इसको लगाना है। दो जो वायर है दोनों में कोई भी लगाना है, आराम से लगाइएगा। हो गया। अब इसको क्या करना है, नेक्स्ट स्क्रू लगा दीजिए, चारों कोना पे स्क्रू लगा दीजिए पहले। सारा स्क्रू देख के लगाना है। ये है डीवीडी राइटर, डीवीडी राइटर को लगा देंगे। डीवीडी राइटर लगा दिया, स्क्रू भी लगाना है। ये है ऊपर में जो है ये, इसमें पावर स्विच लगा रहता है। हाँ, ये पावर स्विच को ठीक से लगाना है, नहीं तो स्विचिंग काम नहीं करेगा। स्विच जो है ठीक से काम नहीं करेगा, इसको ध्यान से लगाना है। नेक्स्ट कीबोर्ड को लगाना है। कीबोर्ड जो कनेक्टर है ये भी देख के लगाना है। देखिए फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप आप लोग फॉलो करके ये देख लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। क्योंकि कीबोर्ड को लगा दिया है और ऊपर से इसको आराम से सेटिंग करना है। देखिए सेटिंग भी हो गया।
अब इसमें हार्ड ड्राइव लगाना है। नेक्स्ट हार्ड ड्राइव लगा दिया है। जितना सारा स्क्रू है सब लगाना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आगे और वीडियो हम दिखाते रहें। ये छोटा छोटा कवर है, इसको लगाना है। हार्ड डिस्क कवर है, इसको भी लगाना है। बैटरी है, बैटरी को भी लगाना है। बैटरी लगा दिया है। स्क्रू जो बाकी रह गया वो भी लगा दिया। अब देख लिया, देखता है लैपटॉप ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखिए, लैपटॉप ऑन हो गया। तो फ्रेंड्स, ये असेंबल हो गया। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आगे और वीडियो हम ऐसा देते रहे आप लोगों को। देखिए, असेंबल हो गया, लैपटॉप चालू हो गया। जय हिंद, थैंक यू।